बहाना नहीं बना रहा। सर मैं सुबह देर से उठा और गोचू की तरह आपके केक पे गिर गया। बहाना नहीं था, मैं डूबते डूबते बच गया। कान खोल के सुन लो, इस केक के पैसे तुम दोगे। क्या कहा? पैसे मैं दूंगा? तो और कौन देगा? आपको शायद अच्छा ना लगे, पर जब आपने इतना अच्छा आइडिया दे ही दिया है तो मेरा भी एक आइडिया सुन लीजिए। ये बिल मुझ पर फटे इससे पहले क्यों ना ये केक आपके ऊपर फटे। और भी बहाने सुनने तो सुनो। पागलों की तरह भागते हुए मैं किसी तरह से लेकर आया हूँ ये शुगर फ्री केक। मतलब क्या होता है ये शुगर फ्री केक, और कौन खाता है ये सब? अपनी बकवास बंद करो। दफा हो जाओ। इतनी जल्दी घर आए मेहमान को केक नहीं खिलाओगे? ये तो बढ़िया है यार, आप भी खाइए, अपना ही घर समझिए। इनका थोबड़ा है तो प्लेट की क्या जरूरत है?